पिपलिया गांव में हर साल सावन का इंतजार बड़े उत्साह से होता था, लेकिन 2 साल से बारिश कम हो गई थी। गांव की जमीन प्यास से तप रही थी, तालाबों में दरारें दिखती थीं और औरतें कुएं से पानी भरकर लाने के लिए मीलों चलती थीं। छोटू 13 साल का दुबला पतला लड़का हर सुबह अपने बकरे गुल्लू को लेकर खेत की ओर निकलता था। उसके पैरों में चप्पल नहीं होती, लेकिन चेहरे पर मुस्कान जरूर होती। ए गुल्लू, इस बार अगर बारिश आई ना तो मैं तुझे आम की पत्तियां खिलाऊंगा हर दिन। हाँ। मैं। श्यामा, उसकी माँ, एक सादा और मेहनती महिला थी। पति को गुजरे 7 साल हो चुके थे। वो अपने बेटे और खेत को लेकर जीती थी। हर दिन वो चूल्हे पर खाना बनाती और हर शाम तुलसी को जल चढ़ाते हुए बस एक बात कहती, हे मेघराज, अब की बार हमें मत भूल जाना। गांव में बुजुर्ग भोलाराम काका का बड़ा सम्मान था। सफेद धोती कुर्ता पहने वो अक्सर नीम के पेड़ के नीचे बैठते और गांव के बच्चों को पुरानी कहानियां सुनाते थे। वो कहते, मिट्टी की सांसें सुनो। जब वो खामोश हो जाती हैं, तो समझो वो बारिश मांग रही हैं। इस साल गांव में बदलाव था। गर्मी लंबी चली, लेकिन सावन की पहली तारीख को बादलों ने हल्का रंग दिखाना शुरू किया। खेतों में किसान उम्मीद से हल चला रहे थे। औरतें नए बीज चुन रही थीं। बच्चे नालियों में नाव तैरा रहे थे। तीसरे दिन की दोपहर को अचानक बादल गहराए, हवा तेज चली, बिजली चमकी और फिर पहली बूंद गिरी सीधी गुल्लू के सिर पर। गुल्लू ने गर्दन झटक दी और छोटू किलक पड़ा। माँ देखो, माँ बारिश आ गई, देखो माँ देखो। श्यामा दौड़कर बाहर आई। उसके हाथ में बेलन था और चेहरा पसीने से भरा हुआ। उसने आकाश की ओर देखा और उसकी आंखों से आंसू बह निकले। हे भगवान, तू सुनता है, तू सुनता है। गांव के सारे लोग बाहर निकल आए। बच्चे कीचड़ में कूदने लगे। औरतें बाल्टी लेकर पानी इकट्ठा करने लगीं। छोटे छोटे बच्चे नंगे पैर पानी में नाच रहे थे और उस दिन पहली बार तालाब की दरारों में पानी भरना शुरू हुआ। बारिश सिर्फ आई नहीं, उसने पूरे गांव को भिगो दिया। पेड़ों के पत्ते चमकने लगे, मेढ़ों पर हरियाली दिखने लगी और मिट्टी से सौंधी खुशबू उठने लगी। छोटू ने उसी शाम अपनी नाव पानी में तैरा दी, जो उसने पिछले साल बारिश के इंतजार में बनाई थी। हाँ, अब की बार धान उगेगा माँ, बहुत सारा। मैं तुझसे नई धोती दिलवाऊंगा। हाँ। तू अपने सपनों से बड़ा हो गया है बेटा। बरसात लगातार 3 हफ्ते तक होती रही। खेतों में नमी बनी रही। पहाड़ियों से उतरते झरनों का संगीत हर गली में गूंजने लगा। हर रोज सुबह लोग खेतों में जाकर मिट्टी छूते, जैसे कोई जिंदा चीज को छू रहे हों। पर खुशियों के बीच एक साया भी छुपा होता है। हर सुबह गुल्लू सुस्त लग रहा था। उसने कुछ नहीं खाया। उसकी आंखें गीली थीं और चलने में लाचारी थी। माँ, ये गुल्लू कुछ खा नहीं रहा। ओ माँ, इसके मुंह से झाग निकल रहा है। श्यामा तुरंत भोलाराम काका के पास गई। काका, गुल्लू को कुछ हो गया है। जल्दी चलो बेटा, बारिश के पानी में कभी कभी कोई जहर भी बह आता है। जल्दी चलो। गुल्लू की हालत बिगड़ती गई। छोटू ने खाना पीना छोड़ दिया। वो बकरे के पास बैठा रहता, उसका सिर सहलाता और कहता, ए गुल्लू, तू बस जल्दी से ठीक हो जा गुल्लू। मैं तुझे उस पेड़ के नीचे बांधूंगा जहाँ सबसे ज्यादा मीठी पत्तियां हैं। हाँ। पर किस्मत को
कुछ और मंजूर था। चौथे दिन सुबह गुल्लू ने आखिरी सांस ली। छोटू का रो रो कर बुरा हाल था। गांव के सब लोग इकट्ठा हुए। गुल्लू को खेत के किनारे उस आम के पेड़ के नीचे दफनाया गया, जहां छोटू अक्सर उसके साथ खेला करता था। श्यामा ने बेटे को गले लगाकर कहा, बेटा, गुल्लू चला गया, लेकिन तू अभी यहाँ है। तू ही मेरी हिम्मत है। बरसात के बाद फसलें खूब उगने लगीं। खेतों में लहराती हरी बालियां ऐसी लगती जैसे मुस्कान में बदल गई हों। गांव की औरतें गीत गाने लगीं। पुरुष हल लेकर खेतों में उतरने लगे। तालाब भर गया था और बच्चों की नाव अब दूर तक जाती थीं। छोटू रोज सुबह आम के पेड़ के नीचे जाता, गुल्लू के नाम का पानी चढ़ाता और बोलता, आज खेत में पानी दिया है गुल्लू, अब के फसल अच्छी होगी। हाँ। श्यामा को अब छोटू में अपने पति की झलक दिखने लगी थी। वो मेहनत करता, खेत देखता और माँ की बातें बिना कहे समझ जाता। भोला राम काका ने एक दिन छोटू को बुलाया और कहा, बेटा, ये खेत, ये बारिश, ये मिट्टी, सब ने तुझे कुछ दिया है। अब तुझे इन्हें लौटाने की बारी है। मैं हर बाली में गुल्लू को देखता हूँ काका, और जब तक ये फसल होगी गुल्लू मेरे साथ रहेगा। बरसात ने इस बार गांव को सौगात दी थी, पानी, हरियाली और उम्मीद की, लेकिन साथ ही एक याद भी छोड़ी थी, गुल्लू की। छोटू अब बड़ा हो रहा था। उसके मन में बारिश की हर बूंद में गुल्लू की आवाज गूंजती थी। बरसात ने सिर्फ खेत नहीं भरे थे, दिल भी भर दिए थे। नैतिक संदेश। बरसात सिर्फ पानी नहीं लाती, वो यादें, सौगातें और जिम्मेदारी भी साथ लाती है। जो चला जाता है वो मिट्टी में रहकर भी जिंदगी बन जाता है।